अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू न्यू पल्स ग्रामर स्कूल। हेलो स्टूडेंट्स ऑफ ग्रेड 3, प्यारे बच्चों कैसे हैं आप? होप यू ऑल आर फाइन। दिस इज़ योर न्यू ऑक्सफोर्ड बुक 3। वाओ, व्हाट अ कलरफुल नंबर्स, 1, 3, 5, 6। Students, do you know what are numbers? Today we will learn about even numbers. Even numbers always end with 0, 2, 4, 6, or 8. They are exactly divided by 2. Odd numbers always end with 1, 3, 5, 7, or 9. They are not exactly divided by 2. I will explain you till even numbers divide 8, we will divide by 2. 2 fours are 8, remainder is what? 0. They are exactly divided by 2. 8 is an even number. Next, like 6. We will divide 6 by 2. 2 ones are 2, 2 twos are 4, 2 threes are 6. Let's see, is it an even number or an odd number? Remainder is 0. 6 is a even number. Now comes to odd numbers. Odd numbers always end with 1, 3, 5, 7 or 9. They are not exactly divided by 2. First, for example, we will take 9 divided by 2. 2 fours are 8. 1 is the remainder. 1 is the remainder. So, is not divisible, exactly divisible by 2. They are not exactly divided by 2. It is an 9 is an odd number. Next, 5. We will take 5 divided by 2. 2 twos are 4. Remainder is 1. So, children, 1 is the remainder, 5 is, what is 5? 5 is odd number. 5 is odd number. What is 5? 5 is odd number. We will see some examples in the book. 62, 84, 90, 10 and 76 are all even numbers, because the unit digits of these numbers are 2, 4, 1, 6. What is a unit digit number? Unit digit number is like ones, tens, hundreds, 62, 2 and 6.
unit digit number. 2 is the unit digit number. So it is what? A even number. Sixty-two, 84, 90, 10. We will see the unit digit number 2, 4, 2, 4, 0, 6. Unit digits of these numbers are 2, 4, 0, and 6. Number next, 31, 45, 73, and 85 are odd numbers. Are odd numbers because the unit digits of these numbers are 1, 5, 3. 31, 45, 73 and 85 are odd numbers because क्योंकि जो unit number है ones पे जो number है हम value लगा देते हैं जब numbers की ones, tens, hundreds यानी unit, tens, hundred जो ones पे number होता है वो unit digit number है. अब 62 का unit digit number है 2, तो इसका मतलब 2 जो है वो हम even number है, तो 62 जो है वो even number है. Next जो odd number, odd numbers में भी हम unit digit number को देखेंगे. unit digit number है हंड्रेड, टेंस, वंस. आपका यूनिट डिजिट नंबर इसमें है 1. सो 1 इज अ ऑड नंबर. 1 इज ऑड नंबर. सो 31 इज एन ऑड नंबर. इसी तरह से 1, 5, and 3, because the unit digit of these numbers are 1, 5, 3, again 5, 85 में भी 5 है, तो इनका जो unit number है ones पे जो number आ रहा है ये क्या है? Unit number. Circle the odd numbers. अब इसमें आपने circle the odd numbers 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. इसमें से जितने odd numbers हैं उनको आपने circle करना है. 41 क्योंकि unit number क्या है इसका? 1. Good. और ये आपका odd number नहीं है क्योंकि इसका unit number क्या है? 2. तो हम इसको circle नहीं करेंगे. इसका unit number क्या है? 3. 43, 45, 47, and 49. इस तरह से आप ये देखें लग रहा है जैसे हमने स्किप काउंटिंग भी की है कि हमने टूज वालों को छोड़कर और 1 फिर 2 छोड़ा, 3, 4 को छोड़ा, 5, यू लीव 6, 7, लीव 8, 9. आप इसको स्किप काउंटिंग में भी कर सकते हैं बट यूनिट नंबर जो है वो आपने उसको भी देखना है कि अगर वो इवन नंबर है या ऑड नंबर है. अगर यूनिट नंबर इवन है तो वो 41 आपका इवन होगा और अगर वो ऑड है तो वो आपका ऑड होगा. तो यहाँ 41 क्या है आपका? ऑड नंबर. 41 ऑड नंबर, 43 ऑड नंबर, 45 ऑड नंबर, 47 ऑड नंबर, 49 ऑड नंबर. लास्ट, राइट इवन नंबर्स फ्रॉम 30 to 45. प्यारे बच्चों, आपको काउंटिंग तो आती होगी, गिनती 1, 2, 3, 4, 5, ये आपने अपनी प्रीवियस क्लासेस में हंड्रेड तक, थाउजेंड तक तो कर चुके होंगे. नाउ ये वही नंबर सीरियल्स हैं जैसे 30 से 45 तक आपने इवन नंबर्स लिखने हैं जिसमें 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42 एंड
44, यानी 31 नहीं आएगा, 33 नहीं आएगा, 35 नहीं है, क्योंकि वो ऑड नंबर्स हैं। हमने सिर्फ क्या लेना है, इवन नंबर्स। इवन नंबर्स को हम ज़ीरो से स्टार्ट करेंगे, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42 एंड 44 लास्ट। होप्स प्यारे बच्चों, आपको इवन नंबर्स और ऑड नंबर्स का डिफरेंस और की बारे में समझ में आ गया होगा अच्छी तरह से। अब हम अपनी एक्सरसाइज दिस अपनी कॉपी में करेंगे। ये आपकी कॉपी है, इस पर आपने सबसे पहले अपने फादर नेम, अपना नाम, फिर फादर्स नेम, क्लास, सेक्शन और सब्जेक्ट, मैथ्स, सिलेबस फॉर फर्स्ट टर्म, इंडेक्स पेज कॉलम बनाएं। अबाउट 6 पेजेस पे आप इंडेक्स पेज कॉलम बना लीजिए। यूनिट नंबर 1, नंबर्स, इवन एंड ऑड नंबर्स, ये डेफिनेशन है आपकी। इवन नंबर विद एग्जांपल, ऑड नंबर्स विद एग्जांपल। इसमें सर्कल द ऑड नंबर्स, इसमें आपने सर्कल ऑड नंबर क्वेश्चन 1 करना है कि जो आपके ऑड नंबर्स हैं उनको आपने सर्कल करके पिक करना है। तो जो नंबर राइटिंग, आपने पेंसिल यूज़ करनी है और सर्कल के लिए आप कलर का इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि वो नुमाया हो जाए अच्छी तरह से। राइट इवन नंबर्स फ्रॉम 30 टू 45। इवन